आप रोज़ अजवाइन खाते हैं? अगर नहीं तो ये फ़ायदे सुनकर आज ही शुरू कर देंगे। सबसे पहला फ़ायदा, अजवाइन पेट का तुरंत डॉक्टर है। गैस, कब्ज और एसिडिटी मिनटों में शांत। दूसरा फ़ायदा, खाली पेट अजवाइन पानी मेटाबॉलिज्म को तेज करके फैट बर्निंग बढ़ाता है। तीसरा फ़ायदा, सर्दी खांसी में अजवाइन का काढ़ा गले की रुकावट खोल देता है। चौथा फ़ायदा, अजवाइन में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण जॉइंट पेन को कम करते हैं। अजवाइन इतना फ़ायदेमंद है और लोग आज भी इसे हल्के में लेते हैं। क्या आपको पहले से फ़ायदा पता था? कमेंट में बताइए और ऐसे हर्बल जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।